नमस्कार दोस्तों, लाइफ क्योर चैनल में दोस्तों आप सबका स्वागत है। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं दोस्तों। आज हम आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बताने वाले हैं जिसकी पत्तियों का रस टीबी, अस्थमा, तपेदिक और हर प्रकार की खांसी के लिए बिल्कुल रामबाण दवा है दोस्तों। लेकिन अगर उससे पहले अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, आज हम जिस पौधे की बात कर रहे हैं उसका इंग्लिश में नाम वसाका और हिंदी में उसे अड़ूसा कहते हैं। दोस्तों, आज हम अड़ूसा के पौधे की पत्तियों के बारे में बात करेंगे कि उसको कैसे उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, अड़ूसा के पौधे की पत्तियों के रस को उपयोग में लिया जाता है। तो आज हम इस पौधे की चर्चा कर रहे हैं जो हर प्रकार की खांसी को मिटाने की क्षमता रखता है। अड़ूसा के पत्तियों के रस को हर प्रकार के कफ में उपयोग किया जाता है। इसका रस हमारे फेफड़ों की नलियों को खोलने या उन्हें रिलैक्स करने का काम करता है, जिससे हमें सांस लेने में आसानी होती है। दोस्तों, इसका रस बलगम को पतला करके फेफड़ों से बाहर निकालने में बहुत सहायक होता है। दोस्तों, यह अस्थमा, तपेदिक, सांस नलियों में जो सूजन आ जाती है उनके लिए और कई बीमारियों के लिए, भयंकर बीमारी जैसे खांसी वगैरह हो जाती है, उसको रोकने में रामबाण की तरह काम करता है। दोस्तों, अड़ूसा के इन्हीं गुणों के कारण इसका उपयोग काफ़ी सारी आयुर्वेदिक कफ सिरप में किया जाता है। दोस्तों, तो आज मैं आपको बताऊंगा भी इसका उपयोग करना कैसे है और किन लोगों को नहीं करना है। तो करना कैसे दोस्तों, अड़ूसा की 4 से 5 पत्तियों का रस आपने निकालना है। फिर इसको शहद और अदरक के साथ मिलाकर आपने लेना है इसको। इससे आपकी कफ खांसी में काफ़ी आराम मिलेगा दोस्तों। और इसको किन्होंने नहीं करना दोस्तों, ये भी देखिए दोस्तों, इसका ज़्यादा सेवन नहीं करना आपने, क्योंकि इसकी तासीर बहुत गर्म होती है। तो सेवन करने से उल्टी और दस्त हो सकती हैं। और गर्भवती स्त्रियों को तो इसका उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं दोस्तों जो गर्भपात करने वाले होते हैं। इसलिए गर्भावस्था में अड़ूसा का सेवन कभी भी नहीं करना चाहिए, नहीं तो गर्भपात हो सकता है दोस्तों। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा आपको, लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करना ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसका फ़ायदा उठा सकें दोस्तों। और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।